Hello everyone, welcome to my channel. My name is Gaurav and let's begin. तो आज हम अनबॉक्स और रिव्यू करेंगे बोया M1 बोया BY-M1 का। तो इट्स अ माइक। काफ़ी रिव्यूज़ पढ़े थे मैंने इसके और काफ़ी अच्छा लगा था मेरे को। सो मैंने इसे ऑफलाइन परचेज़ कर लिया था फ्रॉम दी नियर बाय मार्केट। तो लेट्स सी कैसा आता है ये। It costs me around 850 to 900 rupees. Although price इन्होंने शॉपकीपर ने 1200 रखा हुआ है, बट फ्लिपकार्ट पे भी आपको फ्लिपकार्ट अमेजोन पे इतने का ही मिल जाएगा। सो लेट्स गो थ्रू अ लिटिल बिट ऑफ डिटेल्स। बोया गुड ब्रांड, मॉडल है BY-M1 एंड सुपर्ब साउंड फॉर प्रेजेंटेशन एंड रिकॉर्डिंग। सो बेसिकली बिगनर लेवल, एंट्री लेवल यूट्यूबर्स हैं उनके लिए ये माइक बहुत सही है। बस साउंड क्वालिटी के लिए आपको काफ़ी काम करना पड़ेगा। अगर आपकी वीडियो में साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं है सो अ पर्सन वुड नॉट रिटेन ऑन योर वीडियो, ही विल स्किप और विल जंप ओवर टू द नेक्स्ट वन। ओके, कैपेबिलिटी इसकी बहुत सही है। फ़ोन, टैबलेट, लैपटॉप, कैमरा एंड DSLR एवरीथिंग। ओके, एंड थोड़ी स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं, फीचर्स देख लेते हैं पहले। क्लिप ऑन माइक एंड स्मार्टफोन, DSLR, कैमकॉर्डर्स, ऑडियो रिकॉर्डर्स, PC एक्सेट्रा। ओमनी डायरेक्शनल, सो ये यूनी डायरेक्शनल नहीं है, इट्स एन ओमनी डायरेक्शनल, मतलब मल्टीपल साइड से साउंड कैप्चर कर सकते हैं। हाई क्वालिटी कंसेंडर इज आइडल फॉर वीडियो यूज। लो हैंडलिंग नॉइज, इंक्लूड्स लेवल क्लिप, LR4 फॉर बैटरी। ये LR4 फॉर बैटरी आपके कैमरे के लिए है, क्योंकि कैमरे से पावर नहीं जाती है माइक तक और मोबाइल फ़ोन से चल जाती है, सो उसके लिए बैटरी पे रखी है। फोम विंडस्क्रीन भी है और 1.4 इंच अडाप्टर है। स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। इलेक्ट्रिक कंसेंटर है, पोलर पैटर्न ओमनी डायरेक्शनल है, फ्रीक्वेंसी रेंज 65 हर्ट्ज से 18 किलो हर्ट्ज तक है। सिग्नल नॉइज 74 डेसिबल, SPL सेंसिटिविटी -30 डेसिबल से +3 डेसिबल और आउटपुट इंडिपेंडेंस है 1000 ohms और लेस। कनेक्टर 3.5 है एंड एक्सेसरीज आपके इसके साथ मिलती है। लेबल क्लिप, LR4 फॉर बैटरी, फोम विंडस्क्रीन और 1.4 इंच अडाप्टर। बैटरी LR4 फॉर है, डायमेंशन है इसका 18.00 mAh। वेट इज़ 2.5 ग्राम एंड पावर मॉड्यूल का 18 ग्राम है। सो लेट्स अनबॉक्स इट नाउ। इट लुक्स गुड। बोया का यहाँ पे हॉलमार्क भी है नो। LR44 बैटरी एंड ये आपके उसके लिए है, अगर आप बड़े वाले ऑर्केस्ट्रा वगैरह में एम्पलीफायर में कनेक्ट करना चाहते हैं तो here goes in the 3.5 mm and this goes into the amplifier। और ये आपका आई गेस वो है कॉलर पे लगाने के लिए, अटैच करने के लिए। बहुत ही स्लीक से पैकेज में आता है ये पाउच आई शुड से। एंड बोया की लोगो एम्बेड है, एम्बेड है सॉरी। सो लेट्स सी व्हाट कम्स। सबसे बड़ी खासियत इसकी यही चीज़ है कि जेल्स। सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसकी जो वायर है वो काफ़ी लंबी है, तो आप गुड डिस्टेंस से अपना कैमरे को रखकर रिकॉर्ड कर सकते हो। अपने कैमरे को या फ़ोन को ट्राइपॉड पे रखकर बहुत अच्छे से रिकॉर्ड कर सकते हो। ये है वो विंड फोम जिसकी हम बात कर रहे थे। ये इट गोज़ ओवर है। ओके, ये आपका है। ओके, ये आपके स्मार्टफोन के लिए यू नीड टू स्विच ओवर हियर एंड फॉर कैमराज यू नीड टू स्विच ओवर हियर। वंस यू स्विच ऑन टू द कैमरा आपको इसमें वो लगानी पड़ेगी बैटरी। ये है आपकी बैटरी लीजिए। And this clip you can clip onto your buckle, belt or something else।
वायर इसकी बहुत ही लंबी है, आपने देखा कितना फोल्ड कर रखा है इन लोगों ने, बट इट्स अ बड़ी लॉन्ग वायर। अब टेस्टिंग के बिना कुछ नहीं पॉसिबल, टेस्टिंग करनी बहुत ज़रूरी है। सो लेट्स टेस्ट इट आउट। तो हमने लगा लिया है ये माइक, अब आप सुन सकते होंगे कि कैसी आवाज़ आ रही है। बेसिकली यू कैन हियर गुड डिफरेंस कि इसकी क्लैरिटी काफ़ी अच्छी है माइक की। जैसे आपने सुना, बहुत ही शानदार इसकी क्वालिटी है और इस प्राइस पॉइंट पे इट फील्स लाइक फुल एंजॉय। ओके, थैंक